बिहार एसएससी के जो स्टूडेंट जो इनका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है 13 से लेकर 17 तक, तो आज तो 13 वाले लोग का हो गया है। तो जो बच्चे विद्यार्थी हैं, अभ्यर्थी हैं, तो जब टेस्ट देने जाएं, टाइपिंग टेस्ट देने जाएं, तो क्या क्या डॉक्यूमेंट साथ लेकर जाएं, तो इस पर हम जो बच्चे एग्ज़ाम टेस्ट दे चुके हैं उनसे बात कर रहे हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि जो बच्चे में ये हो रहा है था कि जो मेंस का है, बिहार एसएससी मेंस का एडमिट कार्ड लेकर जाना है, तो क्या इस पर क्या देखे सेंटर पर? इसका कोई ज़्यादा उपयोग नहीं है, थोड़ा सा प्रेफरेंस दिया गया कि जिसके पास मेंस का ओरिजिनल था उसको पहले एंट्री कराया, अब बाद में उन लोगों को भी करवाया गया। जमा होती नहीं थी, एक एडमिट कार्ड ओरिजिनल कॉपी में अटेस्टेड है, जमा साइन करवा के जमा कराएंगे। 3 चीज़, एडमिट कार्ड, उसके साथ में उसका जो इंट्रोडक्शन था इंट्रोडक्शन, और तीसरा आधार कार्ड का फोटो कॉपी। ठीक है, आधार कार्ड की फोटो कॉपी, रोल नंबर सब चढ़वाना और उसका प्रिंट करके जमा कर देना, तो उसका एक कॉपी और करा कर रखना है, मतलब भविष्य के रखना है। अच्छा, यही बताया। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कोई टेंशन नहीं, अगर आपके पास बिहार एसएससी मेंस का एडमिट कार्ड नहीं है तो भी आपको एंट्री ले लिया जाएगा, लेकिन उनको बाद में लिया जाएगा। ठीक है, तो आप अपना नाम बताइएगा। अच्छा, आप बताइए कि जब टाइपिंग टेस्ट देने गए हैं तो क्या आपसे बिहार एसएससी का मेंस का एडमिट कार्ड लिया गया? नहीं लिया गया। अच्छा, आपसे नहीं लिया गया, तो क्या आपको उसके लिए रोका गया है बाहर? 5-7 मिनट बोला है कि बाहर खड़ा रहिए, आपको बाद में बुलाया जाएगा, बाद में बुलाया जाएगा। जिसके पास नहीं था उन लोगों को भी बाद में दिया जाएगा। किसी को रोका नहीं, शिक्षा से वंचित नहीं हो, सभी विद्यार्थी। अच्छा, आप लोग का टेस्ट कैसा गया है? अच्छा ही गया है, टेस्ट अच्छा गया है। अच्छा, कितने स्ट्रोक मारे हैं आप? 1800 स्ट्रोक मारे हैं। अच्छा, वर्ड देखें आप कितना वर्ड मारे थे? अच्छा, चलिए ठीक है। तो यानी कि इसमें वर्ड से ही आपको बोला गया है कि 350 वर्ड से लिया जाएगा, स्ट्रोक नहीं देखा गया। लेकिन एग्जाम स्ट्रोक आपको बता रहा था, उसमें वर्ड बता रहा था लास्ट में। हम क्लियर नहीं बता पाएंगे, लेकिन शायद वर्ड था स्ट्रोक लिखा था 324 था। अच्छा, आप लीजिएगा कि उसमें किस प्रकार जब आप टाइपिंग टेस्ट खत्म हो गया तो आप किस प्रकार देखे हैं? क्या स्ट्रोक बता रहा था, वर्ड बता रहा था, क्या बता रहा था? स्ट्रोक भी बता रहा था, वर्ड भी पूरा बता रहा था। यानी कि आप एग्जाम 10 मिनट का आपका खत्म होगा, तो 10 मिनट खत्म होने के बाद आपको स्क्रीन पर स्ट्रोक बताएगा।